दोस्तों मैं कल इसका मतलब कि दोस्तों मैं कल एक माइक मंगाया बोयाबा M1 का माइक है। तो इसका हम क्वालिटी को टेस्ट करके आपको बताएंगे कि आप अगर मोबाइल से शूट कर रहे हैं उससे कुछ बेहतरीन वॉइस इसमें देखने को मिलेगा। देख सकते हैं बोयाबा M1 का माइक है। तो मैं टेस्ट करके बताता हूँ। अभी ये खुला हुआ है ये पिन, तो लगा के देखता हूँ ये कैसा वर्क करता है। तो चलिए टेस्ट करते हैं इसको। इसको लगा लेता हूँ यहाँ पर और ये माइक है। हाँ तब दोस्तों अभी माइक लगा लिया हूँ फिलहाल। तो इसका वॉइस की क्वालिटी देख सकते हैं आपका ये कितना बेहतरीन है। लेकिन इसमें हमको ये संतुष्टि नहीं हो रहा है। इसमें अगल बगल से देखो नॉइस का आवाज़ आ रहा है, कोई अगल बगल में बोल रहा है तो वह भी रिकॉर्ड कर रहा है। तो इससे हमको ये संतुष्टि नहीं हो रहा है कि अगर बोयाबा M1 का माइक है तो इसमें ये खासियत होगा कि नॉइस को कैंसिल करना। थोड़ा बहुत तो आएगा लेकिन ये पूरा बिल्कुल आ रहा है। तो अगर आपको ये अच्छा लग रहा है कि या ख़राब लग रहा है ज़रूर बताइए। हमको तो एहसास ही नहीं हो रहा है कि ये कैसा लग रहा है, अच्छा या ख़राब। क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियो देखे तो वह सब का वॉइस का क्वालिटी कुछ अलग ही है, कुछ बेहतरीन है, कुछ क्लियर निकलता आवाज़। लेकिन मेरा लगता है कि हेडफोन से रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि बोयाबा M1 से और मोबाइल के फ़ोन से रिकॉर्ड करना कितना अंतर है। तो आप भी परचेस कर सकते हैं बोयाबा M1 का माइक। यूट्यूबर के लिए बहुत अच्छा है ये माइक। तो चलिए वीडियो को अंत करते हैं। जय हिंद, जय भारत।